Hello friends, welcome again in my YouTube channel Classroom. Today's classroom is on active voice and passive voice. तो सबसे पहले हम देखेंगे active voice या active के लिए dictionary में क्या बातें कही गई या क्या definition दिया हुआ है. See the dictionary page. I am reading the definition. An active verb or sentence is one in which the subject is the person or thing which performs the stated action. So according to definition for active, first rule is that this applies both on verb and sentence. मतलब verb भी active में हो सकता है और sentence भी active में होता है. तो for sentence we say that is in active voice. Second, subject is the person or thing. जो सब्जेक्ट है, जो डूअर है, वो व्यक्ति भी हो सकता है या कोई वस्तु भी हो सकता है. एंड सब्जेक्ट पर्सन और थिंग्स परफॉर्म्स द स्टेटेड एक्शन. उसी प्रकार हम देखेंगे पैसिव के लिए डिक्शनरी में क्या एंट्री दी हुई है. सी द डेफिनेशन. अ वे ऑफ स्ट्रक्चरिंग अ सेंटेंस सो दैट द ग्रामेटिकल सब्जेक्ट इज अ पर्सन और थिंग विच एक्सपीरियंसेस द इफेक्ट ऑफ एन एक्शन rather than the person or thing which causes the effect. तो सीधा सा मतलब है passive के लिए कि restructuring a sentence so that grammatical subject, person or thing experiences the effect of an action. तो ये अंतर समझिए कि passive में ऐसा structure हमको करना है कि जो grammatical subject है उस पर action का effect पड़े, doer ना रहे, वो doer may be hidden. This is a sentence. The sentence is he was released from prison. We will analyze this sentence. So say this is in passive voice because subject is a person. He, without any subject, there can be no sentence. And subject he does not perform the stated action. This is very important here. He experiences the effect of action. उस पे experience मतलब वो महसूस कर रहा है कि उसके साथ रिलीज होने का, प्रिजन से रिलीज होने का कार्य किया जा रहा है उसके प्रति, तो उस पर फर्क पड़ रहा है, वो कर नहीं रहा है. तो दिस इज द मेन थिंग इन पैसिव वॉइस एंड एक्टिव वॉइस कंस्ट्रक्शन. लास्ट इज दैट डूअर ऑफ द एक्शन इज समवन एल्स. जो उस कार्य को कर रहा है, रिलीज करने का कार्य कर रहा है, दैट इज प्लस एंड दैट इज नॉट मेंशनड इन. नेक्स्ट वी विल सी द यूजेस ऑफ पैसिव वॉइस. फर्स्ट सी द sentence. The passive is used when the doer of an action is not known or not important. Football match has to be stopped owing to mob violence. The football match hai mob violence ke karan rokna pada, sthagit karna pada. Next sentence. The student was asked to leave the classroom. This is in passive voice. Students ko classroom chhodna pada kisi ke karan. So in this sentence, the focus of the sentence is on the students and it is obvious that the school authority or teacher asked the student to leave. The doer is the teacher or school authority, not the student. The student is the subject here. The subject is not the doer. Doer is someone else. Next, many uses of passive voice mein dekhiyega. The passive is very common in certain type of writing. There's a newspaper reports, signboards, notices and scientific technical research description. इसमें हम passive voice use होता है. In this type of text, we are more interested in the thing that happened rather than what or who make them happen. Each individual has to be taught according to their own profile of intelligence. प्रत्येक अलग अलग व्यक्ति को उसकी बुद्धिमत्ता के अनुसार या उसकी समझ के अनुसार पढ़ाया जाएगा. So who is the doer? Teacher is the doer in this sentence, but that is hidden. But what is important? What is to be done is mentioned here. So that is important. The result is important. Next example. It has been decided that henceforth the administration will not entertain smoking in the school premises. So the focus is on the decision and not on who has taken the decision. इसी प्रकार हम नेक्स्ट देखेंगे
कि सम एक्सप्रेशंस आर ऑलवेज इन द पैसिव वॉइस, कुछ ऐसे वाक्य होते हैं या कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिसको हमेशा पैसिव वॉइस में कहा जाता है, उसके लिए आप एक्टिव यूज नहीं कर सकते। सी द एग्जांपल, ही वाज बोर्न टू पुअर पेरेंट्स, वो गरीब पेरेंट्स के यहाँ पैदा हुआ, ये नहीं कर सकते। ही इट इज नॉट करेक्ट टू से पुअर पेरेंट्स गिव बर्थ टू हिम। वी ऑफन यूज सम पैसिव एक्सप्रेशन टू टॉक अबाउट वॉट पीपल इन जनरल से थिंक और फील अबाउट द सिचुएशन। सामान्यतः हम पैसिव कंस्ट्रक्शन उस समय यूज करते हैं कि जब सामान्य जनता में ऐसी बात आती है या ऐसा मत व्यक्त किया जाता है कि जो सिचुएशन के अनुसार या सिचुएशन के लिए होता है। जैसे इट इज थॉट दैट द प्रॉब्लम ऑफ डिस्प्लेस्ड पीपल हैज बिकम मोर सीरियस इन रिसेंट टाइम्स, विस्थापित व्यक्ति के लिए प्रॉब्लम जो है और ज्यादा सीरियस हो गया है इस वर्तमान समय में। तो इट इज नॉट क्लियर हु थिंक्स दिस, हाउएवर इट इज वेरी अपारेंट दैट दिस इज योर जनरल थिंकिंग। नेक्स्ट, इट इज ऑफन सेड दैट पॉलिटिक्स इज अ डर्टी गेम। इट इज जनरल परसेप्शन, नॉट एन इंडिविजुअल थिंकिंग। तो जनरल परसेप्शन है तो ऐसे जो कंस्ट्रक्शन होते हैं उसको हमेशा पैसिव में कहा जाता है। नेक्स्ट, द पैसिव इज ऑल्सो यूज व्हेन द एक्चुअल डूअर ऑफ द एक्शन इज नॉट नोन, इंस्टेड अ पैसिव डूअर इज प्रेजेंट इन द कॉन्टेक्स्ट। पैसिव कंस्ट्रक्शन उसमें यूज होता है जब जो वास्तविक कार्य करने वाला हो उस कार्य को वो हमको पता नहीं होता है, या उस परिस्थिति के अनुसार ये पता होता है कि ये कार्य अमुक व्यक्ति द्वारा या अमुक लोगों द्वारा या अमुक समूह द्वारा किया गया होगा। जैसे फर्स्ट सी, दे गॉट देयर हाउस पेंटेड, someone else did the painting. Painting किसने किया, घर की पुताई किसने किया, सबको पता होता है। तो इट इज नॉट नेसेसरी टू मेंशन देयर। नेक्स्ट, आई हैड माई कार सर्विस्ड, मेरी कार सर्विस हो गई। शेक्सपियर रोट हैमलेट, दिस इज इन एक्टिव वॉइस। इन दिस सेंटेंस शेक्सपियर इज इन सब्जेक्ट प्लेस, रोट इज इन वर्ब प्लेस एंड हैमलेट इज इन ऑब्जेक्ट प्लेस। नाउ हैमलेट दैट इज इन ऑब्जेक्ट प्लेस इन द एक्टिव इज नाउ सब्जेक्ट, वॉज रिटर्न दैट इज द थर्ड फॉर्म ऑफ रोट और यू कैन से राइट, एंड द सब्जेक्ट इन एक्टिव इज ट्रांसफर्ड हियर इन ऑब्जेक्ट प्लेस बट विथ यूजिंग बाई। सो रोट दैट इज दैट हैज बीन ट्रांसफर्ड इन द थर्ड फॉर्म एंड शेक्सपियर दैट इज द सब्जेक्ट इन एक्टिव हैज बीन ट्रांसफर्ड इन टू ऑब्जेक्ट प्लेस इन पैसिव कंस्ट्रक्शन बट विथ अ प्रीपोजिशन बाई। सो अकॉर्डिंग टू दिस वी कैन कंस्ट्रक्ट ऑल द सेंटेंसेस ऑफ एक्टिव इन टू पैसिव अकॉर्डिंग टू दिस रूल। द फर्स्ट थिंग दैट यू हैव टू डू इज इंटरचेंज द सब्जेक्ट इन द ऑब्जेक्ट। जैसा अभी हमने देखा कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को ऐसे इंटरचेंज करना है। नेक्स्ट, convert the main verb into its past participle or its third form. The third form of the main verb is the past participle form of the verb. And the third is that use the preposition by before the subject in a passive construction.